डिफरेंस करने लग जाते हैं जी। टॉप लोड में तो आरपीएम नहीं दिया जाता, ये तो सिर्फ फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में ऑप्शन गिवन होता है। तो देखिए टॉप लोड में ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि टॉप लोड का वॉश साइकिल मैंने अलग अपनी वॉशिंग मशीन में बताया है। व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने लगी हूँ कुछ कंपनी की वॉशिंग मशीन ऐसी होती हैं जो अपनी वॉशिंग मशीन में कुछ ना कुछ न्यू फंक्शन इंट्रोड्यूस करवाती हैं, जिससे वो अपनी वॉशिंग मशीन को दूसरी कंपनी की वॉशिंग मशीन से बेहतर दिखाने की कोशिश करती है। तो बहुत सारे ऐसे फंक्शंस होते हैं जो डिफरेंट कंपनीज ने जो है अपने वॉशिंग मशीन्स के अंदर इंट्रोड्यूस कराए होते हैं। एलजी की वॉशिंग मशीन है, उसने बहुत सारे फंक्शंस अपने अंदर इंट्रोड्यूस करवाए हैं। बॉश कंपनी, इसी तरह हायर कंपनी, और इसी तरीके से सैमसंग एंड डावलेंस वगैरह, ये डिफरेंट कंपनीज होती हैं जो अपनी हर वॉशिंग मशीन के अंदर कुछ ऐसा न्यू फंक्शन डाल देती हैं जिससे बताती है कि जी हमारी वॉशिंग मशीन दूसरी कंपनी की वॉशिंग मशीन से ज़्यादा बेहतर है, और हमने इसके अंदर ये फंक्शन इंट्रोड्यूस करवाया है जिससे वो पूरी डिफरेंट हो जाती है और उसकी कोई खूबी इन्हेंस कर देते हैं वॉशिंग मशीन के अंदर ही फंक्शंस डालकर, ताकि जिससे पता लगता है कि जी कौन सी वॉशिंग मशीन दूसरे से किस तरह से मुख्तलिफ और डिफरेंट होती है। तो इसी तरह के छोटे छोटे से जो इंट्रोड्यूस करवाते हैं ये फंक्शंस, यही जो है व्यूअर्स को, आप यानी कि आप कस्टमर्स को तंग करते हैं। कुछ को नहीं पता लगता समझ, हालांकि बुक के अंदर एक एक चीज़ गिवन होती है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो कहते हैं ना कि एक टीचर की ज़रूरत होती है जो कि आपको वो बुक से भी जो है पढ़कर सुनाए और वो सिखाए। वरना किताबें तो बहुत सारी हैं, स्कूल्स क्यों खुले हैं सिखाने के लिए, ठीक इसी तरह से हमारे यूट्यूब चैनल्स क्यों खुले हैं आपको गाइडेंस देने के लिए। हम थोड़े से जो है वो गाइडेंस आप तक पहुंचाते हैं अपने आसान अल्फाज में, यानी कि मोटी मोटी इंग्लिश या जो कुछ भी उनमें वर्डिंग में लिखा है बहुत सारों को समझ में नहीं आता है। इसके अलावा टाइम की बचत होती है कि जब आप मैनुअल बुक जाकर पढ़ेंगे और सीखेंगे, समझ आएगी, तो आपको ईजिली किसी दूसरे की बात समझ आ जाती है और उससे वो समझ आ जाता है, अच्छा ये फंक्शन मेरी वॉशिंग मशीन में है इसलिए यूज़ करना होता है, मुझे तो ये चीज़ पता ही नहीं था कि मेरी वॉशिंग मशीन में ये फंक्शन भी है और इस फंक्शन को इस तरीके से भी मैं यूज़ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो आज की वीडियो में देखते हैं कि कौन सी कंपनी का हम जो है लेकर आए हैं आपके लिए फंक्शन जो दूसरी वॉशिंग मशीन से मुख्तलिफ होता है। तो चले आए देखते हैं कि वो कौन सा फंक्शन है। व्यूअर्स, आज के फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में एक फंक्शन दिया जाता है जिसका नाम होता है आरपीएम। अभी आरपीएम क्या होता है? आरपीएम का मतलब होता है रेवोल्यूशन पर मिनट, यानी कि इसका फुल फॉर्म जो है स्टैंड फॉर है मिनट, यानी कि एक मिनट में वॉशिंग मशीन का जो साइकिल होता है वो कितनी बार रिपीट होता है और कितनी स्पीड पे होता है। ये स्पीड इसकी गिवन होती है, हर वॉशिंग मशीन में डिफरेंट होती है। किसी में 1000 आरपीएम दिया जाता है, किसी में 1400 आरपीएम दिया जाता है, किसी में 1600 आरपीएम दिया जाता है, या किसी वॉशिंग मशीन में ये तीनों जो है आरपीएम दिए जाते हैं, यानी कि 1000 से स्टार्ट करते हैं और 1000 से अबव तक आरपीएम ले जाते हैं। यानी कि उसको जो तेज़ी से ड्रम फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का मूव करता है वो कितने मिनट में टर्न करता है और किस स्पीड से करता है, इसको कहते हैं आरपीएम, यानी कि रेवोल्यूशन पर मिनट। यानी कि एक मिनट में 16,000 आरपीएम उसका दिया गया है कि 1000 टाइम की स्पीड से जो है 1000 की स्पीड से वो उसका ड्रम जो है वो रिपीट करता है। इतनी तेज़ी से मिसाइल मोटर इसके अंदर फिक्स की जाती है और इतनी तेज़ी से आपके कपड़े बस घूम रहे होते हैं वॉशिंग मशीन के अंदर। तो अब क्या होता है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी टॉप लोड में तो ये आरपीएम नहीं दिया जाता, बहुत सारे डिफरेंस करने लग जाते हैं जी। टॉप लोड में तो आरपीएम नहीं दिया जाता, ये तो सिर्फ फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में ऑप्शन गिवन होता है। तो देखिए टॉप लोड में ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि टॉप लोड का वॉश साइकिल मैंने अलग अपनी वॉशिंग मशीन में बताया, जहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा ये आरपीएम जो है ये फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के वॉश साइकिल को अलग करता है, डिफरेंट करता है, और उससे जो है वो फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन जो है अपने आरपीएम की वजह से वो डिफरेंट होती है। डिफरेंट कंपनीज ने डिफरेंट दिए होते हैं और किसी ने एक साथ आरपीएम सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया गया होता है। तो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि ये आरपीएम क्या होता है और ये क्यों वॉशिंग मशीन में दिया जाता है और किस तरीके से इसे सिलेक्ट करके आप अपने लॉन्ड्री को बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो भी बस देखिए आपने आज की वीडियो, उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आपके वॉशिंग मशीन के अंदर जो फंक्शन होगा वो आपको पता लगा होगा कि अच्छा ये फंक्शन मेरा इसलिए यूज़ किया जा रहा था और मुझे नहीं पता था कि मेरी वॉशिंग मशीन के अंदर ये फंक्शन है और इसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, कैसे जो है उसको यूज़ किया जा सकता है और किस तरीके से जो है मैं इसको यूज़ कर सकता था या कर सकती थी और मुझे पता ही नहीं था। तो भी बस उम्मीद है आपको ज़रूर पता लग गया होगा मेरी वीडियो से और बहुत हेल्प मिली होगी आपको अपनी वॉशिंग मशीन को यूज़ करने के लिए। तो इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा मुझे आप फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर और इंस्टा पर भी। वीडियो देखने को आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।